मासूम जानवर जो है बेहद जानलेवा। 1. पॉइजन डार्ट फ्रॉग। दोस्तों बेहद क्यूट सा दिखने वाला ये मेंढक कोलंबिया, ब्राजील, अमेज़न रेन फॉरेस्ट जैसी जगहों में पाया जाता है। इसकी स्किन में पाए जाने वाले जहर से 10 वयस्क इंसानों या 10,000 चूहों की मौत हो सकती है। 2. स्लो लॉरिस। यह मासूम जानवर आपकी आसानी से जान ले सकता है। इनके एल्बो के पास ग्रंथि यानी ग्लैंड होती है जिसमें पॉइजन होता है जो ये डिस्टर्ब होने पे आप पर छोड़ सकते हैं। 3. पफर फिश। हमारी प्लेनेट में पफर फिश को सबसे पॉइजनस वर्टिब्रेट्स माना जाता है। इसके जहर से 30 इंसानों की मौत हो सकती है, लेकिन फिर भी कई देशों में इसे खाया जाता है।